हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं प्रियंका, माँ की रसोई खजाना में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसे कि ये मैंने मटर भर की पूड़ी बनाई है, मटर स्टफ्ड पूड़ी। और ये बहुत ही क्रिस्पी है एंड क्रंची है और इसमें मटर का कॉम्बिनेसन बहुत ही टेस्टी एंड यमी है। तो मैं आप सभी को फिर दिखाती हूँ कि जो है कैसे मैंने बनाया है। तो चलिए फिर ये देखिए, मिर्चा और ये अदरक मैंने कस लिया है ग्रेटेड। और ये जीरा, थोड़ी हींग और इलायची और ये जावित्री, दालचीनी और तेज़पत्ता। और इतनी मटर ली मैंने। मटर लगभग 1 किलो के आसपास है। और और अब तेल देखिए गरम होने के लिए रखा था, उसमें सारे इंग्रेडिएंट्स मतलब जितने भी मसाले थे सब कुछ डाल दिया है। हाँ, डाल दिया। और मिर्चा भी अब हम इसमें डाल रहे हैं, ऐड कर रहे हैं। और अब इसको होने देंगे अच्छे से। और उसके बाद में अदरक डाल दिया। अब ये फ्राई हो जाएगा थोड़ा सा। उसके बाद अभी नमक देखिए इसमें ऐड कर रहे हैं और इसको फ्राई करेंगे। अच्छे से चला देंगे, क्योंकि अक्सर अदरक होता है कि वो जाके तली में चिपकता है, तो इसलिए अदरक डालने के बाद तुरंत ही चला देंगे। और इसमें थोड़ी सी काली मिर्च ऐड कर दिया मैंने, पिसी हुई है। और ये मटर ऐड कर दिया। और उसके बाद में मटर ऐड करने के बाद में बस हल्का सा फ्राई करेंगे और इसमें फिर प्रेशर सीटी लगा देंगे। क्योंकि और पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे, मटर ऑलरेडी पानी इसमें छोड़ेगी, तो पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। और अगर आपको बाद में जैसे हो गया, एक सीटी आ जाए, अभी तेज़ फ्लेम पे रखेंगे, फ्लेम फुल रखेंगे, हाई, ये देखिए। और एक सीटी आ जाएगी बस, उसके बाद में आपको इसको थोड़ा सा धीमा कर दें। देखिए एक सीटी आ गई। अब इसको हम धीमा कर देंगे और थोड़ी देर के लिए और हो जाए दें, 2-3 मिनट। उसके बाद देखिए मैंने मटर खाली कर लिया है और पीस लिया है। आटा को मैंने मोयन करके साना है नमक डाल के, और इसमें सूजी मिलाया हुआ है। आप आटे सानने की रेसिपी ना हो देख सकते हैं, जो मैंने आपको पेटीज़ बना के दिखाया था, मटर और आलू भर के पेटीज़ जो बनाया था। और आटा सूजी मिला के मैंने जो साना था, आटा जो माड़ा था, तो वही प्रोसेस से आज भी साना है। आप चाहें तो मेरे पिछले वीडियो में जाके आटे सानने के प्रोसेस देख सकते हैं कि कितना सूजी, कितना आटा लेना है और कैसे मोयन करना है, कितना ऑयल डाल के। नहीं तो आप खुद से ही भी जितना भी बस एक मुलायम आटा सान लीजिए, थोड़ा सा सूजी मिक्स करके, थोड़ा नमक डाल के, थोड़ा सा मोयन दे करके। और उसके बाद में मटर भर के इसको बेलिए अच्छे से। और तेल गरम होने के लिए हम लोगों ने कढ़ाई में रख दिया। अब 2 पूड़ियाँ देखिए मैंने बेल ली हैं। अब इन दोनों को निकालते हैं। और अगर आपको पूड़ियाँ ना बनानी हो मटर भर के, तो आप पराठा भी इसी वे में इजीली बना सकते हैं, तवे पे सेक सकते हैं। जैसे बहुत से लोग हैं ऑयल इतना नहीं खाना पसंद करते हैं, तो आप इजी वे में पराठा। बट ये कि सबका अलग अलग टेस्ट होता है, पराठे का एक अलग टेस्ट होता है, आप लोग सभी जानते हैं कि पूड़ी का अलग टेस्ट होता है। तो गाइज़, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करिए और शेयर करिए मेरी रेसिपी को, और उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब करिए। अब देखिए पूड़ियाँ निकल गई हैं। अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, माँ की रसोई का खजाना। अब देखिए पूड़ियाँ कितनी क्रंची एंड क्रिस्पी हैं। तो फिर आप, आई होप आपको पसंद आया। थैंक यू।